अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट सबर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउ टू डू द बिज़नेस है। mazda 3500 पेश खदमत है, जो कि नहायत शानदार गाड़ी है जी। बहुत ज़बरदस्त चीज़ पेश कर रहा हूँ। उम्मीद है करता हूँ कि आप भाइयों को ज़रूर पसंद आएगी। गाड़ी मौजूद लाहौर में, रजिस्ट्रेशन लाहौर की और 2007 का मॉडल है जी। और ये गाड़ी आपको बगैर कागजात के मिलेगी, यानी विदाउट डॉक्यूमेंट्स मिलेगी। और बताता चलूँ, ये 16 फुट बॉडी है, 590 हिस्सा, क्रैंक स्टैंडर्ड पे, और इंडियन इंजन गेयर है। और बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। 50% टायर्स हैं, यानी 100 में से 50 टायर्स हैं। और अच्छी गाड़ी है जी। इंशाल्लाह आप लोगों को इसकी कीमत